सब्सक्राइब करें एन सेहर किचन को और बेल आइकन को दबाएं हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने। ये होममेड काढ़ा कोल्ड एंड कफ के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है और इसे अगर 2-3 दिन लगातार लिया जाए सुबह शाम तो इससे आपको कोल्ड एंड कफ में बहुत ही ज़्यादा रिलीफ मिलता है। तो चलिए इसकी रेसिपी देख लेते हैं। हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको काढ़ा बनाने की आसान सी रेसिपी बताएंगे जो कि इस बदलते मौसम में बहुत ज़रूरी होता है। इसके लिए ये हमने तुलसी लिया है, ये 1.5 सारी तुलसी की पत्तियां हैं। 1/4 टीस्पून हमने सॉल्ट लिया, ब्लैक सॉल्ट। 1/4 टीस्पून हमने चाय की पत्ती ली है। 15 से 20 हमने पेपर लिया है। 6-7 हमें लौंग चाहिए होंगे। शुगर हमने 2.5 टेबल स्पून लिया, आप टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और ये हमें 1/2 इंच जिंजर का टुकड़ा चाहिए, इसे हमने पतले पतले स्लाइसेस में कट कर लिया है। और हमें पानी चाहिए होगा 4 कप। सबसे पहले पैन में हम पानी डाल लेंगे। ये लगभग 3 कप पानी है। अब हम इसमें तुलसी डालेंगे। ये कफ और कोल्ड में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है तो इसे भरपूर डालें। इसके अलावा हमने होल पेपर लिया है, काली मिर्च और लौंग है, अदरक है। ये सभी शुगर डाल लेंगे, ये आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। और ये सारी इंग्रेडिएंट्स जो है ये कोल्ड एंड कफ को कम करने में बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो अब हम इसे बॉईल करेंगे। ये अच्छे से बॉईल हो जाए फिर हम इन्हें मीडियम फ्लेम पर कर देंगे। ये देखिए ये बहुत अच्छे से बॉईल हो रहे हैं। तो अब हमने फ्लेम को स्लो कर दिया और 5 मिनट तक हम इसे ऐसे ही बॉईल करेंगे। पानी का कलर चेंज हो रहा है तो सारा फ्लेवर्स पानी में आ गया है। अब 5 मिनट के बाद हम इसमें चाय की पत्ती ऐड करेंगे और सिर्फ एक बॉईल आने तक हम इन्हें बॉईल करेंगे ताकि चाय का कलर अच्छे से आ जाए। चाय का कलर बहुत अच्छे से आ गया है तो अब हम फ्लेम को ऑफ कर लेंगे। काढ़ा बनकर तैयार है तो अब हम इन्हें स्टेन कर लेंगे। काढ़ा बनकर तैयार है तो इस विंटर में हम ना सिर्फ ये कि टेस्टी चीज़ें खाएंगे बल्कि कुछ हेल्दी भी इस्तेमाल करते हैं। तो इन्हें आप ज़रूर बनाइए, ज़रूर ट्राई कीजिए और इसके इस्तेमाल से आपको सर्दी ज़ुकाम से बचने का ये बहुत ही आसान तरीका है। साथ ही ये भी कहना चाहूँगी कि अगर आपको ये हेल्थ ड्रिंक पसंद आती है तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और अपने कमेंट भी हमें ज़रूर भेजें और हमारी रेसिपीज़ को शेयर करें। और मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।